अरे दोस्तों, आज तो मेरा दोस्त मेरी नई कार चुरा के ले गया है। आज अगर मुझे वो मिल गया तो मैं उसकी गाड़ी का पापड़ बना दूं। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी मेरे दोस्त की है। यही मेरे दोस्त की गाड़ी। अब तो मैं इसकी गाड़ी का पापड़ बना दूंगा, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। लास्ट में मैंने इसकी गाड़ी का पापड़ बना दिया।